अब हम लोग इस हाइड्रोजन गैस को इस टेस्ट ट्यूब की हेल्प से देखते हैं कि पॉप साउंड आता है या नहीं आता। ओके, हाइड्रोजन गैस को हम लोग रिलीज कर रहे हैं अपने टेस्ट ट्यूब के अंदर, और टेस्ट ट्यूब से हम लोग देखते हैं पॉप साउंड किस टाइप से आता है। पॉप साउंड के पास में देखो। ओके, दिस इज द पॉप साउंड। ओके, अच्छा लगेगा चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, एंड आपको एक्सपेरिमेंट के साथ पढ़ना है तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच।